हेलो दोस्तों, जयपुर पिंक सिटी आए हैं आप और 27 प्लेसेस नहीं देखी तो क्या देखा आपने। पटरिका गेट, तोरण द्वार, सांबर लेक, श्री गोविंद देव जी मंदिर, कटोर की छतरियाँ, नारगढ़ फोर्ट, जगत शिरोमणि टेम्पल, पन्ना मीना का कुंड, आमेर फोर्ट, जल महल, हवा महल, जंतर मंतर, सिटी प्लेस, कलताजी टेम्पल, चौकी धामी, अक्षरधाम टेम्पल, बिरला मंदिर, मोटी डोंगरी, खोले के हनुमान जी, गढ़ गणेश, जयगढ़ फोर्ट, राज मंदिर, श्री रामचंद्र जी मंदिर, सिसोदिया रानी गार्डन, चुंगरी जैन टेम्पल, सांबोद बालाजी, रामबाग प्लेस। भूले ना दोस्तों, वीडियो को सेव, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।